आगे जानते हैं 2024 में आपको विलेन का अगर वो ट्राई करना चाहिए कि नहीं चाहिए। 200 रुपए के आसपास ये अमेजोन पे कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाएगा। एंड अगर मैं इसके नोट्स की बात करूं तो आपको थाइम एंड फ्रूटी नोट्स टॉप में देखने को मिलेगा, मिडिल में आपको हल्की सी रोज एंड वनीला की स्मेल देखने को मिलेगी, एंड बेस में आपको अगरवुड की स्मेल देखने को मिलेगी। अगर मैं इस मेल को डिस्क्राइब करूं तो काफी हद तक सिंथेटिक कफ सिरप वाली वाइब ये देता है। मिड में आपको रोज की स्मेल बहुत ही प्रोमिनेंट अच्छी सी फील होती है, एंड बेस में आपको वुड की स्मेल देखने को मिलती है। लॉन्जिविटी जाती है अप्रोक्सीमेटली 25 से 30 मिनट फॉर टॉप एंड मिडिल नोट, एंड बेस नोट थोड़ा सा लंबा चलता है अप्रोक्सीमेटली 40 मिनट के आसपास, जो आपको प्रोजेक्ट करता है 1 से लेकर 1.5 फीट के आसपास। अगर मैं ओकेजन की बात करूं तो आप इसको विंटर में कभी भी यूज कर सकते हो, इवन समर की इवनिंग पार्टीज में कंसीडर कर सकते हो, ब्रंच, लंच एंड ऑफिस में भी ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस देता है अगर आप क्लोज इन्वायरमेंट में हो तो।